Hi you guys, good morning and welcome back to my channel. This is me Sanghumitra Mishra and this is the third video of Cabin Crew series wherein we are talking about a very important topic again, that is how to convince your parents for this job and is it safe or not. So both the topics will be covered in this video, so watch it till the end. And also there is a message for your parents in this video. You can show it to them so that it may help you to become a cabin crew member in future. So let's start the video. Okay, so the first thing I want to know from you guys is that, do you know, all the cabin crew aspirants, do you know what is the roles and responsibilities of a cabin crew? If not, then you should know before going to your parents that I want to be a cabin crew, मुझे जॉब करनी है, मेरा ये ड्रीम है. आपको क्लियरली पता होना चाहिए कि इस जॉब की रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है. तो इसके लिए आपको प्रॉपर एक रिसर्च करना पड़ेगा कि मुझे इस नौकरी में करना क्या होगा. आप लोगों ने, बहुत से लोगों ने मतलब मूवी में देखा होगा कि कैबिन क्रू हमेशा हंसती रहती है, हमेशा स्माइल करती रहती है, पैसेंजर्स को फूड प्रोवाइड करती है, बहुत ट्रैवल करती है, बहुत अच्छा अच्छा खाना पीना खाती हैं, बहुत ही अच्छे होटल्स में रहती हैं. बट ये तो उनकी प्रिविलेज लाइफ हो गई. वो काम क्या करती हैं ये जानना आपको बहुत ज़रूरी है. फर्स्ट एड से लेके इमरजेंसी प्रोसीजर से लेके बहुत सारी चीज़ें के बारे में मैंने खुद पढ़ा है. सो आपको एक प्रॉपर रिसर्च करो, फिर अपने पेरेंट्स के पास जाओ कि हाँ मुझे ये जॉब करनी है, ताकि अगर वो आपको कुछ भी क्रॉस क्वेश्चन करे कि ये क्या होता है वो क्या होता है, आपको एटलीस्ट ये तो पता है. चलो अंदर की बातें नहीं पता है बट आपको ये तो पता है कि हाँ मुझे काम क्या करना है जाके. वो आपके लिए भी बेनिफिशियल है कि बाद में आप ऐसे ना हो कि शिट इसमें ये करना होता है, इतना सारा काम करना होता है, मुझे नहीं करनी है जॉब. ये आपके साथ भी ना हो, धोखा ना हो किसी के भी साथ. आई नेवर थॉट दैट कैबिन क्रू इज लाइक अ पर्सन हु हैज टू स्टडी, हु हैज टू do a lot of work other than just serving passenger. You have to look for their safety, you have to know about all the medical procedures कि अगर फ्लाइट पे कुछ मेडिकल इमरजेंसी आ गई या फिर कुछ भी हुआ तो आपको पैसेंजर को ट्रीट करना होता है. वो आई मीन लाइक यू start as a fresher who knows nothing and you come out from this job as a one who at least knows everything, from serving to handling emergency situation कि मतलब आपका एयरक्राफ्ट कभी क्रैश लैंडिंग हो जाए, कभी डिचिंग हो जाए, टू पैसेंजर हार्ट अटैक, टू हैंडलिंग अ प्रेगनेंसी ऑन बोर्ड. I read everything, and for me, if you talk about my experience, I was literally shocked on the very first day when they showed me the syllabus. I was like, oh my god, is there so much to study? So this is like my story, that how shocked and surprised I was. That I was really happy कि मतलब जैसा मैंने सोचा था ऐसा नहीं है. I will gain a lot of knowledge over here. There's a lot to learn here. दूसरा काफ़ी important ये चीज़ आता है कि और टाइम्स होती है कैबिन क्रू की, कि कभी रात में 1-2 बजे जा रहे हैं. हमारे घर में ऐसा है कि यार 1-2 बजे रात में जाना इज़ रियली अनसेफ. 10 बजे के बाद ही वो अनसेफ हो जाता है, तो कभी 1-2 बजे जाना पड़ता है. तो इज़ इट सेफ? देखो गाइज, फ्लाइट जो एयरपोर्ट है ना, वो कभी सोता नहीं है. वो हमेशा 24 आवर्स ऑन रहता है. हमेशा वहाँ पे काफ़ी लोग होते हैं, काफ़ी पैसेंजर्स होते हैं, क्योंकि पैसेंजर है कभी क्रू उठ के 2 बजे जा रही है. बट अब आपके पेरेंट्स का ये कंसर्न होगा कि रात में 2 बजे उठ के उसको वो स्ट्रीट से पास करना है, उसको रोड से पास करना है, उसको वो पहुंचना है. तो जो एयरलाइन होती है वो आपको कैब सर्विस प्रोवाइड करती है फ्रॉम योर होम टू योर एयरपोर्ट. अगर आपका कहीं लेओवर है तो लेओवर से होटल तक आपको कैब प्रोवाइड करती है, फिर आपको होटल भी प्रोवाइड करती है. उसके बाद वहाँ से आना जाना एवरीथिंग. जब भी आप अपने यूनिफॉर्म में बाहर निकल रहे हो, इट इज़ द कंपनीज रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक केयर ऑफ योर ईच एंड एवरीथिंग. एंड जो भी एयरलाइंस है, दे आर वेरी डिसिप्लिन्ड ऑन दिस. उस गाड़ी में भी, जिस गाड़ी में आप जाते हो, एक पेपर स्प्रे होता है आपकी सेफ्टी के लिए. डिफरेंट नंबर्स लिखे होते हैं जो आप इमरजेंसी सिचुएशन में कॉल कर सकते हो. आपके साथ कभी कभी रात के जब आपको फ्लाइट्स है तो आपके साथ एक गार्ड भी होता है टू टेक केयर ऑफ यू. सब तीसरा टॉपिक इससे स्टार्ट होता है कि बहुत से क्रू पूछते हैं कि मुझे इसी शहर में रहना है जहाँ मेरे पेरेंट्स रहते हैं, मुझे यहीं पे जॉब करनी है, तो मुझे क्या यहाँ पे जॉब नहीं मिल सकती? सो एयरलाइन के सर्टेन बेस स्टेशंस होते हैं, जैसे कि मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, अहमदाबाद, कोलकाता. इंडियन एयरलाइंस की बात कर रही हूँ मैं. इंटरनेशनल में उनके 1-2 बेस स्टेशंस होते हैं जो कि इंडिया से बाहर होते हैं ऑब्वियसली. तो आप ये चीज़ पूछते हैं फॉर इंडियन एयरलाइंस कि मुझे अपने पेरेंट्स के साथ ही रहना है. तो देखो गाइस, पेरेंट्स के साथ बिल्कुल रहना है, सबको रहना है, मुझे भी रहना है. बट आप ये चीज़ समझो कि जब एयरलाइन अपने क्रू को उसी जगह रखती है जहाँ से फ्लाइट्स बहुत ज़्यादा है,
अगर फॉर एग्जाम्पल पटना जैसी जगह पे अगर वो एक बेस स्टेशन बना दे, क्रू को वहाँ पे रखे जहाँ से काफ़ी कम फ्लाइट्स है उस एयरलाइन की, तो उस क्रू का यूटिलाइज ही नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए उन्होंने बेस स्टेशन ऐसे मेट्रो सिटीज़ में रखे। काफ़ी सिटीज़ में बेस स्टेशन होते हैं जो कि मेट्रो सिटीज़ हैं, जहाँ से फ्लाइट्स काफ़ी ज़्यादा उड़ती हैं, उस जगह है। और आप जहाँ पे भी ट्रांसफ़र लेना चाहें, आप 1-2 साल में ट्रांसफ़र उस जगह पे ले सकते हैं। तो ये काफ़ी कन्वीनियंट लगता है मुझे कि चलो ठीक है, मुझे कहीं भेजा गया तो मैं 1-2 साल बाद अगर मुझे इस स्टेशन पे काम नहीं करना है, मैं किसी कोई ऐसी जगह पे अपना बेस ले लेती हूँ। जैसे कुछ काफ़ी लोग दार्जिलिंग से होते हैं तो वो अपना बेस कोलकाता ले लेते हैं कि वहाँ से उनका ट्रैवल कन्वीनियंस थोड़ा सही हो, और हर सिटी में एक बेस स्टेशन है ही ऑलमोस्ट। तो आप उस जगह अपना ट्रांसफ़र लेके अपने पेरेंट्स के क्लोज रह सकते हैं। तो ये भी बात अपने पेरेंट्स को बताएं कि मैं काफ़ी ज़्यादा दूर नहीं जा रही हूँ फॉर इंडियन एयरलाइंस, इंटरनेशनल एयरलाइंस, तो ऑब्वियसली आपको थोड़ा ज़्यादा दूर जाना पड़ेगा। सो द फोर्थ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक इज सेक्शुअल हरासमेंट। हम काफ़ी सारी इंडियन मूवीज़ या मे भी बाहर की भी मूवीज़ में देखते हैं कि जो एयर हॉस्टेस होती है उनका यूनिफॉर्म इज़ लाइक वेरी वियर्ड एंड थोड़ा वल्गर टाइप का होता है, एंड उनको दिखाते हैं कि वो काफ़ी फ्लर्टेशियस हैं। पता नहीं किस तरीके से दिखाते हैं, मुझे समझ में नहीं आता है। मुझे इस चीज़ से काफ़ी इशू है कि आप उस एक डेसिग्नेशन को इस तरह से क्यों दिखा रहे हो। मतलब आई डो नॉट अंडरस्टैंड दिस थिंग, क्योंकि मुझे प्रॉब्लम इस चीज़ से इतनी ज़्यादा इसलिए हो रही है क्योंकि वो जॉब बिल्कुल भी ऐसी नहीं है जैसा आप मूवीज़ में प्रेजेंट कर रहे हो, बिल्कुल भी ऐसी नहीं है। रिगार्डिंग सेक्शुअल हरासमेंट, एयरलाइंस की बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट पॉलिसी है इसको लेके। फर्स्ट, इफ़ यू कम एम्प्लॉय टू एम्प्लॉय, तो अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कुछ ऐसा होता है, चाहे वो कितना भी ऊंचा लेवल का इंसान हो या नीचा लेवल का हो, मतलब आई एम टॉकिंग अबाउट द सुपीरियर एंड सब ऑर्डिनेट थिंग, तो भी उनके लिए पॉलिसी सेम है, नॉट जस्ट इन रिटन फॉर्म, प्रैक्टिकली भी ये बहुत ज़्यादा इम्प्लीमेंटेड होती है। इट्स नॉट जस्ट अबाउट सेक्शुअल हरासमेंट। अगर मैं अपने किसी एम्प्लॉय को कोई गाली भी दे रही हूँ तो आई विल बी आउट ऑफ द कंपनी। ऐसे मतलब गुस्से में लड़ाई हुई किसी से, मैंने किसी को गाली वाली दे दी, तो भी यू आर जस्ट आउट ऑफ द कंपनी। देयर इज पॉलिसीज कॉल्ड code of conduct in airlines which you have to follow very very seriously and strictly। पर अगर आपके साथ आप एक पब्लिक प्लेस पे काम कर रहे हो, मतलब यू आर नॉट वर्किंग विद योर एम्प्लॉयज व्हेन यू आर कैबिन, यू आर वर्किंग विथ whom you are working for passengers, so you have to deal with lot of passenger here in this job। सो अगर मान लो कि किसी पैसेंजर ने आपको इनअप्रोप्रिएटली तरीके से टच कर लिया या फिर आपको कोई ऐसी छेड़ दी, कोई ऐसी बात बोल दी, सेक्सुअली हरास कर दिया, तो उसके लिए भी सर्टेन रूल्स हैं। ऐसा नहीं है कि वो बच जाएगा इन सब चीज़ों से। यू हैव टू जस्ट रिपोर्ट द सिचुएशन एंड द पैसेंजर विल गेट व्हाट ही डिजर्व्स। सो मैंने काफ़ी सारे मतलब 3-4 पॉइंट्स लेके आप लोगों को समझाने की कोशिश की है कि ये जॉब सेफ क्यों है और अच्छी क्यों है। सेम चीज़ अपने पेरेंट्स को समझा सकते हैं। मैं एक समरी देना चाहूँगी जो भी मैंने बोला है। मैंने आपको पहले ये भी बताया कि आपको खुद जानने की ज़रूरत है कि इस जॉब किस बारे में आपको खुद पता होगा, तो ऑब्वियसली कभी भी आपको कोई क्रॉस क्वेश्चन करे या कुछ भी करे कि तुम्हें पता ही क्या है इस जॉब के बारे में, तो आपके पास एक आंसर रहे जो कि करेक्ट हो। दूसरा, सेफ्टी के बारे में डिस्कस किया, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो सेक्शुअल हरासमेंट के बारे में है, उसके बारे में भी मैंने आपको बताया है, जो कि आप अपने पेरेंट्स को समझा सकते हैं कि अगर उनको सेफ्टी को लेके कंसर्न है तो आप प्लीज़ उन्हें ये चीज़ समझाएं, ये वाला पार्ट वीडियो का दिखाएं। और बाकी जो पर्क्स एंड ऑल है कि आपको हर जगह जाने के लिए कैब मिलती है, आपके साथ गार्ड होते हैं, आपको होटल में स्टे होते हैं, और ये सब बिल्कुल फ्री होता है, आपको बिल्कुल भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये पार्ट आ जाता है पर्क्स में, तो वही आपकी फ़्लाइट की भी टिकटें बहुत सस्ती होती है, इट्स ऑलमोस्ट फ्री। अगर 4-5 हज़ार की कहीं की टिकट है तो आपको 1000-1200 में मिल जाती है। सिर्फ आपको ही नहीं, आपकी पूरी फैमिली को भी। फिर एयरपोर्ट पे जो भी स्टॉल्स होते हैं, फूड, KFC, मैकडी, बर्गर किंग, सब पे आपको डिस्काउंट मिलता है। ऐसे देखा जाए तो काफ़ी सारे पर्क्स हैं इस जॉब के, एंड कुछ बुरा नहीं है करने में। अगर लोग कुछ कह रहे हैं तो आई एम श्योर कि वो एविएशन इंडस्ट्री से नहीं होंगे या फिर वो किसी को जानते भी नहीं होंगे जो एविएशन इंडस्ट्री में, तभी वो ऐसी अफवाहें फैलाते रहते हैं। बट एज अ पर्सन यू नीड टू बी श्योर दैट यू वांट टू डू दिस जॉब अकॉर्डिंग टू व्हाट रोल्स एंड लाइक व्हाट इज द जॉब, क्या काम करना है, उसके हिसाब से आप ये जॉब करना चाहते हैं। दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो इस तरीके से ट्राई करो अपने पेरेंट्स को कन्विंस करने का, और बस मुझे इतना ही कहना है। एंड मैसेज टू पेरेंट्स यही है कि मुझे पता है कि सोसाइटी में इस जॉब को बहुत ज़्यादा मतलब क्या बोलते हैं, रिस्पेक्टेड तरीक़ों से नहीं देखा जाता है, बट इट्स नॉट लाइक कि
इसमें कोई भी सच्चाई है, बिकॉज आई नो मूवीज़ देख के हमें कुछ कुछ चीज़ों कुछ कुछ जॉब पैटर्न्स के बारे में पता चलता है. अगर हम कोई छोटी जगह से ऑब्वियसली हमने कोई मूवी देखी तो हमें पता चला कि हाँ ऐसी भी जॉब एग्जिस्ट करती है. But rather than going to your relatives and discussing everything, just listen to your child for a second and listen to them carefully कि वो क्या कहना चाह रहे हैं इस जॉब में, वो क्यों करना चाह रहे हैं जॉब. और मैं खुद 2 साल से कैबिन क्रू हूँ. मेरे माँ बाप मुझसे काफ़ी खुश हैं. मैं अच्छे पैसे कमा लेती हूँ, अपनी ज़रूरतें पूरी कर लेती हूँ. आई एम आई इंडिपेंडेंट पर्सन. आई डोंट हैव टू आस्क मनी फ्रॉम एनी वन. आई हेल्प माई पेरेंट्स ऑल्सो इन फिनेंशियल टर्म्स. और जो भी है मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि उनको हेल्प करूँ. तो मेरा बस यही मैसेज है कि एक बार अपने बच्चों के ड्रीम को सुने, उनको एक बार मौका दे कि हाँ वो खुद को प्रूव कर सकें और उनके ड्रीम्स को प्लीज़ मत रोके. एंड अबाउट अदर थिंग्स आई हैव एक्सप्लेन्ड अ लॉट इन दिस वीडियो. होप हेल्प करे आपको. एंड थैंक यू सो मच guys for watching this video. Have a great day ahead and wait for the second series. Wait for other series of Cabin Crew wherein I'll be discussing even more important topics. And bye. Thank you so much.